हेलो गाइस, तो कैसे मेरा एक फिर फ्लिपकार्ट पर चल रहा है MXWL कंपनी का आयरन है। और देखिए 2 साल का वारंटी का है। और इसे हम खोलने वाले हैं, तो हम खोल लिए हैं। देख लीजिए अच्छा से इसमें हर चीज़ दिया हुआ है। इसमें देखिए नायलॉन कंपनी नायलॉन कपड़ा का भी दिया हुआ है। इसमें नायलॉन कपड़ा का आयरन करना तो नायलॉन कपड़ा दे सकते हैं, रियॉन कपड़ा दे सकते हैं। उसके बाद सिल्क कपड़ा का भी दिया है, कॉटन का भी दिया है, ऊल का भी दिया और ये कॉटन का भी दिया है। और देख लीजिए यहाँ पे एक लाइट भी दिया है।